चिंटू स्कूल से घर आया और बोला, पापा आपको स्कूल में टीचर ने मिलने के लिए बुलाया है। पिताजी बोले, क्यों, क्या हुआ? तू बेटा। चिंटू बोला, मैथ्स टीचर ने मुझसे पूछा 7 टाइम्स 9 कितना होता है? मैंने बोला 63। फिर उसने पूछा 9 टाइम्स 7 कितना होता है? पिता बोले, बेवकूफ, एक ही बात तो है। चिंटू बोला, हाँ पापा मैंने भी यही बोला था। अगले दिन बेटे ने पापा से कहा, क्या आप टीचर से मिले? फादर, नहीं। चिंटू बोला, टीचर से अब मत मिलना, अब आपको प्रिंसिपल से मिलना है। पापा बोले, क्यों, अब क्या हो गया? चिंटू बोला, पीटी टीचर ने आज क्लास में बुलाया और बोला, आज हाथ ऊपर करो। फिर बोला, दोनों हाथ ऊपर करो, अब दायां पैर ऊपर करो, फिर बायां पैर ऊपर उठाओ। पापा बोले, तो फिर खड़ा किस पर होगा? बिना पैर के। चिंटू बोला, एग्जैक्टली, मैंने भी यही बोला। अगले दिन चिंटू स्कूल से घर आया और अपने पापा से कहा, पापा क्या आप प्रिंसिपल से मिलने गए थे? पापा, जरेनिया आज तो नहीं जा पाया। बेटा बोला, तो आप जाना भी मत, मुझे 1 हफ्ते के लिए सस्पेंड कर दिया गया है। फादर, अबे अब ऐसा क्या कर दिया तूने? चिंटू बोला, आज मुझे प्रिंसिपल के ऑफिस में बुलाया गया था, वहाँ मैथ्स टीचर, पीटी टीचर और हिंदी टीचर भी पहुंच गए थे। फादर, अब हिंदी टीचर क्या वहाँ घंटा बजाने आया था? चिंटू बोला, पापा एग्जैक्टली, मैंने भी यही पूछा था।